डॉग इस भाई के कारनामे में तो आप सभी ने देखे होंगे, लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि उनकी टोटल कितनी बिरादरी हैं। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे ही जानवरों की स्पीशीज के बारे में बताने वाला हूँ, और इनमें से कुछ की तो 36 बिरादरियों में बातचीत है। नंबर 5 कैट। तो कैट को आप सभी ने अपने आसपास घूमते हुए देखा होगा और उनके कारनामे भी देखे होंगे, पर आपको यह नहीं पता कि उनकी कितनी स्पीशीज होती हैं। तो वो 40 to 75 होती हैं। नंबर 4 गाय। गाय को आप सभी ने देखा होगा, लेकिन उनकी टोटल प्रजाति नहीं पता। तो वो 1000 के आसपास होती हैं, जिनमें रेड सिंधी और साहिवाल सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली गाय हैं। नंबर 3 डॉग। तो डॉग तो आप सभी ने अपने आसपास घूमते हुए देखा होगा। तो इनकी टोटल प्रजाति 340 से 500 होती है, और इंडियन परियाहा डॉग सबसे ज़्यादा इंडिया में देखे जाने वाला डॉग है। नंबर 2 सांप। तो सांप को आप सभी ने नाग पंचमी वाले दिन देखा होगा। तो इनकी टोटल 3900 से 400 प्रजाति होती हैं, जिसमें दमन सांप इंडिया में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला सांप है। नंबर 1 कैंडई फैमिली। इसमें सारे शिकारी लोग आते हैं, जिनकी टोटल 36 बिरादरियों में बातचीत है, जिनमें फॉक्स, वुल्फ ये सब आते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा।